श्रावणी मेला के अवसर पर इस बार भी सुल्तानगंज देवघर श्रावणी स्पेशल डेमो ट्रेन चलेगी। मालदा डिवीजन ने इस संबंध में प्रस्ताव चीफ कमर्शियल मैनेजर कोलकाता को भेजा है। सीसीएम की मंजूरी के बाद चीफ पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर के पास फाइनल अप्रूवल के लिए भेजा जाएगा। इसके अलावा गोरखपुर से देवघर तक एक स्पेशल एक्सप्रेस भी चलाए जाने की योजना है। यह ट्रेन नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे गोरखपुर की ओर से चलाई जाएगी। यह सुल्तानगंज भागलपुर बांका के रास्ते चलेगी। हालांकि इस संबंध में अभी गोरखपुर रेल प्रशासन द्वारा कोई आदेश भागलपुर को नहीं मिला है। बता दें कि श्रावणी मेला आगामी 9 जुलाई से शुरू होगी। रेल अधिकारियों ने बताया कि यह स्पेशल ट्रेन सप्ताह में रविवार से गुरुवार तक मात्र 5 दिन ही चलेगी। यह डेमो दिन भर में मात्र एक फेरा चलेगी। 10 अगस्त को अंतिम बार देवघर से चलेगी। सुल्तानगंज नहीं आए एडीआरएम। मालदा के एडीआरएम बी के साहू शनिवार को श्रावणी मेला की तैयारी को लेकर सुल्तानगंज आने वाले थे, लेकिन मालदा में प्रभारी डीआरएम के साथ बैठक में व्यस्त होने से दौरा टल गया है। अगली तिथि की सूचना अभी तक भागलपुर या सुल्तानगंज रेल प्रशासन को नहीं मिल पाया है। एडीआरएम के आगमन को देखते हुए एरिया ऑफिसर आलोक कुमार सिंह, सुल्तानगंज के स्टेशन अधीक्षक इंदु कुमार आदि मौजूद थे। सहरसा गया से भी चलाने पर विचार। इस बार सहरसा से भागलपुर तक स्पेशल ट्रेन चलाने पर भी विचार किया जा रहा है। मुंगेर गंगा ब्रिज के रास्ते खगड़िया मुंगेर जमालपुर होते हुए भागलपुर पहुंचेगी। इसी रास्ते सहरसा वापसी भी होगी। सहरसा से भागलपुर का किराया 80 रुपए एक्सप्रेस का और 45 रुपए पैसेंजर का होगा। ये दोनों ट्रेनें रोजाना चलेंगी, जबकि गया से सुल्तानगंज आने वाली गया पैसेंजर का मार्ग विस्तारित करते हुए सुल्तानगंज तक करने की योजना है। इसके अलावा सुल्तानगंज होकर गुजरने वाली सभी एक्सप्रेस ट्रेन को 2 मिनट के लिए सुल्तानगंज में ठहराव की भी योजना है। सभी इंटरसिटी को रविवार को भी चलाने की योजना है। आने वाली खबरों के लिए बिहार पत्रिका न्यूज़ पोर्टल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें। धन्यवाद।